welcome you all to an academy platform class. This is the one of the biggest and best platform, study platform for you. So what you are waiting for? Go fast and just download the Unacademy Learners app that is easily available on the Play Store. You can find that app, download it, and just take subscription, you know. And don't forget, class, to use my code. The moment you will be downloading it, use this code RAY10. You will be getting 10% full flat 10% off after, you know, once you will be taking the subscription. And yes, class, you can ace your school exam with an academy. Why? Like, this is the best platform. I already mentioned it, and you took the first step, right? यहाँ से यहाँ ऐसे आएंगे. So go fast, and today, just आज ही जाके आप अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करो, लर्नर्स ऐप को, एंड यूज माय कोड. ओके, सो क्लास, नाउ टुडे व्हाट वी विल बी डूइंग मैटर इन आवर सराउंडिंग. यस, जो बच्चे ऑलरेडी क्लासेस लगाते हुए आ रहे हैं, दे नो कि हमने पार्ट वन एंड पार्ट टू ऑलरेडी कवर कर चुका है, राइट? So, जो बच्चे आज नए हैं, जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जो हमारे साथ न्यू ज्वाइन हुए हैं, सो क्लास, दिस इज द पार्ट थ्री, दिस जो हमारी बेसिकली थर्ड क्लास है ऑफ दिस चैप्टर मैटर इन आवर सराउंडिंग. सो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू ऑल्सो सी दोज वीडियो, पार्ट वन एंड पार्ट टू, सो दैट योर बेसिक्स विल बी क्लियर. आई हैव ऑलरेडी मेंशन इन द प्रीवियस क्लासेस ऑल्सो that this chapter is the base of the chemistry. आप 8th में आप साइंस पढ़ते हुए आए थे, राइट? आपके केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायो तीन अलग सब्जेक्ट्स हो चुके हैं. केमिस्ट्री को यहीं से ही स्ट्रॉन्ग करना है हमने. अभी हमने केमिस्ट्री को उठाया है, यू नो, पूरा अभी एक चैप्टर लिया है हमने केमिस्ट्री में से, मैटर इन आवर सराउंडिंग. वी विल मेक दिस चैप्टर सो स्ट्रॉन्ग. We will be, you know, each and every concept will be on a fingertip. And this will be only, you know, you will be able to do it just because when you will be regular and you will be listening in the class. That's it. Yes, class. So before starting the class, let me quickly introduce myself. As you all know who I am Rashmi Yadav. So I'll just introduce myself to all those who are joining new, who are the all the students who are new in this channel. Okay, so I graduated from Lady Shriram College from Women, and currently I'm also a TGD teacher, and I am in academy as a K-12 educator category. Okay, and other than that, I taught many students on both the platform, that is online and offline. So ab main aapke paas, you know, aapko padhane ke liye aayi hu, that is science. So maine itne bachcho ko padha diya hai, now it's your turn. Now we will be learning everything related to science. Okay, class. You will be, okay, just use my code RAY10. RAY10 use karo, just see class. This is the subscription list, you can see over there. The moment you will be downloading the app, app download karo, an Academy Learners app. You can see some, you know, full subscription pitch. For example, if you can see, if you will be taking for full 1 year, so there's a 50% off, and it will be costing you around, in total, it will be costing 15,000 as in total. But if you will be using my code, just have a look. You will be just, you know, pura as in total, you will be paying 13,500. That's it. See kitna difference hai. And class, you know, why I'm asking you to take subscription? Just to increase your focus area, you need to take subscription, right? Sare channels, you jo bhi aapke educators that you feel like to study with, take subscription, and then your focus area will be there. You will be able to study it better. Okay, class, I will personally recommend you to take for 48 months. Why? Because just have a look. आप एक महीने का, एक साल का लेते हो, 12 मंथ्स का लेते हो, यू आर गिविंग 1250 पर मंथ. बट इफ यू विल बी टेकिंग फॉर 48 मंथ, देन इट विल बी कॉस्टिंग अराउंड 833. एंड क्लास, जस्ट यूज माय कार्ड, एंड दैट मनी विल बी, इंस्टेड ऑफ 833, इट विल बी 750 पर मंथ. दैट्स इट.
48 मंथ के लिए आपको सोचने की जरूरत नहीं है. इट्स दैट यू नो सिंपली दैट वी आर हियर फॉर यू एंड वी विल बी लर्निंग टुगेदर, राइट? As you all can remember, I used to say that we will be learning together, and yes, we will be learning together, and we will excel it. Okay, class. So there is some feature subscription. के अगर आप subscription ले लेते हो, कुछ features हैं. For example, आपको live sessions होंगे, unlimited access होगा आपको सारे courses को. आप top educators से you will be studying. Regular doubt sessions होंगे. And the syllabus, full coverage of syllabus, and you know, mentorship and guidance will be there for you know throughout the tenure. Your guidance, there will be some guy, you know, mentor who will be guiding you. Study material will be there in a PDF format. Study material, all the PPTs and PDFs, everything will be there on the channel. If you will take subscription, only then you will be getting this. Okay. आपको प्रैक्टिस टेस्ट होंगे. जो भी आपने पूरा यू नो वीक पढ़ा है, हर दिन का पढ़ा है, यू विल बी डूइंग सम टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट. यू विल बी सीइंग दैट व्हाट इज योर अंडरस्टैंडिंग आफ्टर अटेंडिंग द क्लास, राइट? लाइव ओके टेस्ट सीरीज, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट टू चेक योर अंडरस्टैंडिंग. ओके बैच कोर्सेज, ओके टाइम स्लॉट्स हो जाएंगे. बैच कोर्सेज आर देयर, फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू टेक द क्लास ऑफ one batch, another batch, so there are many courses, many batches, right? आप एक बार अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करो, वहां आपको दिख जाएंगे बैच कोर्सेज भी, दिख जाएंगे ईच एंड एवरीथिंग. जो भी फीचर्स यहाँ मैं बता रही हूँ वो सारे आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे. एंड क्लास नाउ दिस इज सम आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हो, यू विल बी गेटिंग अ पर्सनल मेंटर. पर्सनल, राइट? ये आप सब अभी क्या कर रहे हो कोविड में, एवरीबॉडी इनिशियली बिफोर कोविड एवरीवन यूज्ड टू यू नो फाइंड एनी यू नो सम पर्सन हु विल गिव अ पर्सनल गाइडेंस. तो हम यहाँ पर अनअकैडमी में सजेस्ट, आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना है. अ पर्सनल मेंटर यू नो विल बी देयर फॉर यू, सो देयर विल बी वन एंड वन गाइडेंस. आपको कैसे करना है, क्या करना है, person will be there, educator will be there, and that person will be guiding you. There will be live doubt session class, live doubt session, weekly report that how you are performing, what you are, you know, need to improve. Parent connect, this is really important that if you are doing great, it's not like aapne ganda kiya tabhi aap shikayat lagayenge. No, if you are doing great, we will definitely praise you, right? Or parent contact, so that we can guide parents also that how you know full plan need to be done, what should be done, what not to be done, everything. Study planner will be there. All benefit of an academy subscription, whether it's iconic, theek hai, and whether it's a normal subscription plus subscription. So please go download the app and take the subscription. Okay, class. So without wasting more time, now we will start our chapter. Okay. So class, in the last class, हमने क्या बहुत चीजें पढ़ी थी, राइट? कितनी सारी चीजें पढ़ी थी फर्स्ट क्लास में, सेकंड क्लास में, नाउ दिस इज द थर्ड क्लास. पहली क्लास में हमने एंड, हम जो सेकंड क्लास थी उसकी एंडिंग हमने कैसे करी थी, हमने मेल्टिंग के बारे में पढ़ा, बॉइलिंग के बारे में पढ़ा, एंड मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पढ़ के वी एंड द क्लास, राइट? मेल्टिंग क्या होता है? मेल्टिंग, फॉर एग्जाम्पल आई एम सेइंग दैट दिस इज द आइस क्यूब, राइट? दिस इज द आइस क्यूब. So a phase is changed. Phase क्या हो गया है? The state of matter का phase is transformed, right? So now it become liquid. So if this phase, if the solid substance is converting into the liquid, then that is melting. Okay. What is boiling? Boiling is the thing. Then when you know when liquid again phase transformation, when liquid is converting into the gas. ऐसे इवेपोरेट हो रहे into the gas, that is boiling, right? Okay, and then we discuss about melting point and boiling point. We said that just ये जो हमारा ये पूरा जो process है, this is melting, है ना? यहाँ पर पूरा process melting हो रहा है, okay? लेकिन आपका क्या होता है when you started heating this ice cube, what happened? आपका किसी time तक, for example, this is a time period. And आपकी यू नो आइस क्यूब ऐसी ही है, यू आर हीटिंग, आप कॉन्टिन्यूसली हीट दे रहे हो, बट योर आइस क्यूब इज फुली सॉलिड, बट देयर विल बी वन पॉइंट, एक टाइम आएगा
जब वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। द मोमेंट जब ये कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है उस पर्टिकुलर पॉइंट को हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। जिस मोमेंट हमका सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है। नाउ सी व्हाट अबाउट बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट का क्या? ओके, वी सेड दैट बॉइलिंग इज दैट व्हेन वी आर कन्वर्टिंग लिक्विड इनटू गैस। ओके, सो अगेन वी विल क्रिएट अ फेज। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगेन इन दिस फेज वॉट इज हैपनिंग, लिक्विड इज देयर आपका, आप अगेन हीट करो लिक्विड को, करते जाओ, सो कॉन्टिन्यूस जस्ट गिव यू नो हीट इट अप कॉन्टिन्यूसली। सो वॉट इट विल बी हैपनिंग ओवर हियर, इट विल बी देयर विल बी वन पर्टिकुलर टाइम पीरियड, एक टाइम पीरियड ऐसा आएगा जहां पर आपका लिक्विड से यहाँ पर इवेपोरेट होना शुरू कर रहा है, आपका गैस बनना, यू नो इट स्टार्टेड मेकिंग, योर गैस इज स्टार्टेड फॉर्मिंग एंड फुली फेज ऑफ मैटर इज चेंज फ्रॉम लिक्विड टू गैस। सो दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम इज नोन एज बॉइलिंग पॉइंट, जब आपका लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होता है, और ये मेल्टिंग पॉइंट जब आपका सॉलिड से आपका लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है। ओके क्लास, सो आज की क्लास में व्हाट वी विल बी स्टडिंग, वी विल बी सीइंग बॉइलिंग एंड इवेपोरेशन। ये तो हमने देख लिया था व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन बॉइलिंग एंड मेल्टिंग, राइट? दिस ऑल द डेफिनेशन यू गॉट टू नो, बट व्हाट अबाउट बॉइलिंग एंड इवेपोरेशन, विल सी दैट। ओके, प्रोसेसेस बाय विच अ लिक्विड टर्न्स इनटू गैसियस फॉर्म, ये दोनों बहुत यू नो हर एक बच्चे बहुत यूजुअली इसके बीच में कंफ्यूज हो जाते हैं। क्या बोलते हैं? मैंने बोला बॉइलिंग, आप बोलोगे मैम बॉइलिंग भी तो वही है, आपका लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है, हम बॉइल करते हैं ना। फॉर एग्जांपल वी हैव अ बीकर, इधर एनी यूटेंसिल वी हैव, हमने पानी उसमें, वी जस्ट एडेड द वाटर ओवर इन दैट यूटेंसिल एंड देन व्हाट वी आर डूइंग, वी आर जस्ट हीटिंग इट अप, हमने उसे हीट कर दिया। क्या हो रहा है? ये लिक्विड आपका गैस में कन्वर्ट हो रहा है। ओके, व्हाट इज इवेपोरेशन? I again said evaporation में भी यही process हो रहा है, right? Liquid is converting into the gaseous form. So what's the difference? ऐसा क्या difference है कि हम दोनों का term हमने अलग रखा है? Synonyms तो है नहीं, जो आप English में पढ़ते हो कि हम इसको ये भी बोल सकते हैं। No, it's not synonym. ये बहुत अलग है, लग एक जैसे रहे हैं लेकिन ये बहुत अलग है। आपका ऐसे ही दिखता है boiling, आप पानी boil करो, ठीक है, You देखो, there is a ice cube over here. You started boiling this full utensil and a water that is there in the utensil. आपने इसको क्या करने लगे? आप इसको कर रहे हो boil. ठीक है? तो क्या होगा? पूरे आपका पानी, पूरा पानी आपका boil होगा. Evaporate क्या हो रहा है? आपका you are not giving any heat. आप नीचे से कोई heat तो नहीं दे रहे हो, है ना? तो ये खुद ही evaporate हो रहा है. So can we say class that boiling is a vigorous process? Now what I mean by vigorous process? Basically आपने कभी observe करा हो कि जब आप पानी को boil करते हो gas पे रखना, अगर नहीं observe करा है करो जाके gas पे रखो और उसको you know heat up कर दो, ठीक है, गर्म करना शुरू करो and wait करो, क्या होगा? आपके जो पानी है, again हमने last class में पढ़ा था, अगर आपको याद है, हम क्या करेंगे, पानी है इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी अगर हम हीट कर देंगे, पार्टिकल मूव करेंगे, है ना, पार्टिकल विल बी मूविंग वेरी फास्ट, इधर से उधर पार्टिकल मूव करेंगे। जब ये मूव कर रहे हैं ना, सो क्लास दिस इज द विग्रेस प्रोसेस। ऐसा नहीं है पानी स्टेबल, नो, ऑब्जर्व इट, पानी में बबल्स भी आ जाते हैं, इतना विग्रेस प्रोसेस है। सो दिस इज बॉइलिंग एंड ऑन द अदर हैंड व्हाट इज इवेपोरेशन? Evaporation क्या है? इसे gradual process. Normal है कि आपका इसमें कोई bubbles नहीं आ रहे. Normal, you are not giving any heat. External source आप heat नहीं provide कर रहे हो. ये एक gradual process है, अपने आप होता है, खुद ही पानी evaporate होगा. यहाँ आप boil कर रहे हो and ये बहुत vigorous process है. So just remember class कि आपका boiling एक vigorous process है and evaporation एक gradual process है। ये तो हो गया basic difference कि boiling and evaporation में क्या basic difference है, एक vigorous है, एक gradual है, लेकिन the common thing
In both the terms, boiling and evaporation is this, कि both boiling and evaporation, what is happening? Liquid से गैस में कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है, ये कॉमन है। डिफरेंस अभी हम देख रहे हैं। पहला डिफरेंस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बॉइलिंग विगरस प्रोसेस है, ग्रेजुअल प्रोसेस हमारा इवेपोरेशन है। ओके, सो क्लास नाउ कैन यू सी ओवर हियर बॉइलिंग के पार्टिकल्स, देखो ये सारे जो आपको येलो कलर में दिख रहे हैं गोल गोल सर्कल में, दीज आर बॉइलिंग यू नो पार्टिकल्स इन अ बॉइलिंग वाटर। द वाटर इज बॉइलिंग ओवर हियर। इवेपोरेशन में दी पार्टिकल, मूवमेंट ऑफ पार्टिकल इज लाइक दिस, पार्टिकल ऐसे मूव कर रहे हैं, तो यहाँ पार्टिकल्स ऐसे मूव कर रहे हैं। ओके, जस्ट ऑब्जर्व फॉर अ वाइल, दोनों पार्टिकल्स में क्या डिफरेंस है? बहुत बड़ा डिफरेंस है, यू कैन इजीली ऑब्जर्व इट। व्हाट्स द डिफरेंस? इसमें सारे पार्टिकल्स आर मूविंग, ए टू जेड पार्टिकल, सारे ए टू जेड पार्टिकल आर मूविंग, दे आर गोइंग अप, राइट? दैट्स व्हाई वी सेड दिस इज अ विगरेस प्रोसेस। पूरा इसमें सारे पार्टिकल बहुत तेज मूव करते हैं। तभी मैंने कल भी बताया था क्लास, जब मैं डिफ्यूजन के बारे में बता रही थी, कि इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। जब हम पानी को हीट प्रोवाइड करते हैं, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाती है। क्या मतलब था काइनेटिक एनर्जी का? मैंने क्या बताया था? बेसिकली वो एनर्जी जिस एनर्जी से पार्टिकल मूव कर रहे हैं, तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, मतलब पार्टिकल्स जो है बहुत तेज मूव कर रहे हैं इन दी बॉइलिंग वाटर। ओके, इवेपोरेशन देखो, इवेपोरेशन में आपको देखो एक दो तीन, ओके सिर्फ आई कैन काउंट दिस, थ्री पार्टिकल्स ने मूव कर, सिर्फ रेस्ट ईच एंड एवरी पार्टिकल वो स्टेबल, नीचे वैसे जैसे थे वो वैसे ही है, ओनली थ्री पार्टिकल मूव। तो कैन यू सी विग्रेस प्रोसेस, ग्रेजुअल प्रोसेस, ये डिफरेंस है। ओके, नीड एक्सटर्नल सोर्स टू हीट अप। ओके, हीट ऑफ सराउंडिंग प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल। क्लास आप कभी ना ऑब्जर्व करना, आपने बॉइलिंग के लिए क्या किया है? ऐसा तो है नहीं मैं अभी पानी एक कप में रख दूं और मैं ये बोलूं ये बॉइल हो रहा है। नो, यू नीड सम एक्सटर्नल सोर्स टू हीट इट अप। उसको हीट करने के लिए एक्सटर्नल सोर्स आपको चाहिए। इवेपोरेट में क्या हो रहा है? आपको कोई एक्सटर्नल सोर्स की जरूरत नहीं है, इट्स जस्ट दैट आपने एक कंटेनर में पानी फिल करके आप रख दो, फिल जस्ट फिल दैट कंटेनर एंड कीप इट असाइड। ऑब्जर्व करना क्लास, ये भी एक एक्सपेरिमेंट है, गो एंड ऑब्जर्व इट। ठीक है, व्हाट विल बी हैपनिंग? आपने कंटेनर को रखा, एक दिन हो गया, दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, व्हाट विल हैपनिंग? धीरे धीरे ग्रेजुअल प्रोसेस होगा, धीरे धीरे आपका इवेपोरेशन होगा, एंड एक दिन ऐसा आएगा जब उस कंटेनर में पानी है ही नहीं, राइट? सो दिस टेक सम टाइम, ये थोड़ा सा टाइम इवेपोरेशन लेता है, दैट डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर। बहुत गर्मी है, इतनी गर्मी है आपका पानी क्यों इवेपोरेट होगा? ठंडा है, पानी जल्दी इवेपोरेट नहीं होता है। ठीक है, सो आई होप ये समझ आ गया सबको। एक्सटर्नल सोर्स चाहिए होती है, यहाँ सराउंडिंग में जितनी गर्मी है, जितना हीट है, that heat plays an important role in evaporation. Okay, class. Now, the phenomena of conversion of liquid to gas at its boiling point. Boiling point कल भी मैंने बताई थी क्लास क्या होती है, लिखो चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आप लिखो क्या होती है बॉइलिंग पॉइंट, मैं भी बताती हूँ आपको। ठीक है, एवरी वन राइट इट डाउन। द फिनोमिनन ऑफ कन्वर्जन ऑफ लिक्विड टू गैस, ठीक है, ये हमने पढ़ा था कि बॉइलिंग एंड इवेपोरेशन दोनों दोनों में गैस लिक्विड से गैस बन रहा है, लिक्विड से गैस बन रहा है, लेकिन एट बॉइलिंग पॉइंट, सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट पे आपका जो लिक्विड से गैस बन रहा है दैट इज बॉइलिंग। ठीक है, यस, सो व्हाट इज बॉइलिंग पॉइंट? 100 डिग्री सेल्सियस। 100 डिग्री सेल्सियस आपने लिक्विड को रखा है, उसको आप हीट करो, वो पानी ही रहेगा, राइट? उसका बॉइलिंग पॉइंट दैट इज 100 डिग्री सेल्सियस। जैसे ही वाटर का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस आएगा, नाउ दिस वाटर इज स्टार्टेड कन्वर्टिंग इनटू द गैस, राइट? गैस स्टेट ऑफ मैटर, जो गैस हमने तीन स्टेट ऑफ मैटर पढ़े थे, सॉलिड लिक्विड गैस, तो अभी गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। द फिनोमेना ऑफ कन्वर्जन ऑफ लिक्विड टू गैस एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट पे।
The phenomena of conversion of liquid to gas at any temperature. देख रहे हो क्लास डिफरेंस, यहाँ मुझे कोई एक्सटर्नल सोर्स नहीं लगाई थी मैंने, तो कोई भी टेम्परेचर पे, चाहे बहुत ठंडी है चाहे बहुत गर्म है, किसी भी टेम्परेचर पे ये फिनोमेना विल वर्क, इवेपोरेशन विल वर्क, लेकिन बॉइलिंग विल नॉट वर्क जब तक आपका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस नहीं आता, राइट? सो ये तो किसी भी टेम्परेचर पे काम आ जाएगा. तो आप अभी भी आपका कहीं आपकी जो यू नो कहीं पर भी मैंने फॉर एग्जाम्पल यू कैप्ट वॉटर इन यूटेंसिल इधर इन प्लेट इधर कटोरी एनी बाउल आपने रख लिया किसी में भी, आप उसमें देखना रखो, धूप में रख दो, जस्ट कीप इट अंडर द सन, यू विल सी टेम्परेचर ज्यादा है, पानी यू इवेपोरेट हो गया. आप उसको एक जगह रख दो कमरे में, रूम टेम्परेचर में, जस्ट कीप इट इन द रूम टेम्परेचर, पानी थोड़ा सा कम टाइम लगाएगा, एंड देन जस्ट कीप इट इन टू द फ्रिज या फिर इधर एनी सम कूल एरिया इन योर होम, वहां देखो पानी और कम टाइम लगाएगा इवेपोरेट होने में. लेकिन इवेपोरेट हो रहा है, हर एक टेम्परेचर में इवेपोरेट हो रहा है, लेकिन टाइम में फर्क हो जाएगा. ठीक है, बॉइलिंग अदर देन दिस इट इज अ बल्क फिनोमिनन. What I mean by this, whole mass has to heat up. Yes, class. हम नीचे से अगर heat provide कर रहे हैं, क्या हो रहा है? पूरा जो पानी है, you know, full all the particles that are there in water, उन सबको heat up होना है. वो सारे heat up होंगे. That's why bulk का क्या मतलब होता है? हम बोलते हैं ना, हमने ये सामान bulk से bulk में मंगाया है. मतलब आपने एक साथ मंगा लिया. फॉर एग्जाम्पल आपने बल्क में ग्रेन्स मंगा लिए है ना, अभी कोविड में यूजुअली लोगों ने बहुत करा था, कोविड में कि शॉप बंद हो जाएंगी, उन्होंने बल्क में स्टॉक कर लिया था सामान खाने का. तो यही दिस इज इट इज अ बल्क फिनोमिना. बेसिकली बल्क ऑल द पार्टिकल्स विल बी हीटिंग इट अप टूगेदर, एक साथ हीट होगा. एंड ऑन द अदर हैंड इट इज अ सर्फेस फिनोमिना, ये एक सरफेस फिनोमिना है. अब अ पार्टिकल हैज टू हीट अप, ओनली सरफेस सरफेस वाले जो पार्टिकल्स हैं वो हीट होते हैं, पूरा बल्क वाले नीचे वाले पार्टिकल्स देखो दे आर नॉट मूविंग, राइट? ओनली सरफेस पार्टिकल्स आर मूविंग. तो ये सरफेस पे होता है, ये बल्क में होता है, ये एनी टेम्परेचर पे इवेपोरेट, किसी भी टेम्परेचर में इवेपोरेट हो जाएगा. ये सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट पे आएगा, जब 100 डिग्री सेल्सियस होगा तभी बॉइलिंग होगा. ये इसमें बॉइलिंग में आपको एक्सटर्नल सोर्स चाहिए हीट होने के लिए. यहाँ पर सराउंडिंग विल प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल, राइट? ओके, यहाँ पर बबल फॉर्म होते हैं, ये भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो. आप बॉइल कर रहे हो, बबल विल फॉर्म, यहाँ पर बबल्स फॉर्म नहीं होते बिकॉज यहाँ पर तो सरफेस पे ही काम हो रहा है, जो भी हीट है वो सरफेस पे लग रही है, राइट? So, जितने भी पार्टिकल्स दैट आर देयर ऑन द सरफेस लेवल दे विल इवेपोरेट. ठीक है, अब तभी पानी ये इवेपोरेट हो गया, पानी और कम हो गया, फिर ये ऊपर वाले पार्टिकल सरफेस वाले ये इवेपोरेट हो जाएंगे, पानी और कम हो जाएगा. ओके, लास्ट, फास्टर देन इवेपोरेशन बॉइलिंग. ऑफकोर्स ही बात है क्लास, बॉइलिंग बहुत फास्टर है. इवेपोरेशन से कंपेयर करें तो बॉइलिंग है फास्ट बहुत. देखो अगर आप एक जगह आपने बॉईल कर रहे हो पानी और एक जगह आपने इवेपोरेट कर रहे हो, कौन सा पानी जल्दी, यू नो फुल यूटेंसिल, जस्ट इमेजिन यू हैव अ यूटेंसिल इन व्हिच यू कैप 100 ml ऑफ वाटर इन बोथ द यूटेंसिल्स, एक यूटेंसिल को आप बॉईल कर रहे हो एंड एक यूटेंसिल को इवेपोरेट कर रहे हो, कौन सा पहले पानी पूरा वॉश आउट हो जाएगा, उसमें से इवेपोरेट हो जाएगा, निकल जाएगा, खाली हो जाएगा यूटेंसिल. That is boiling. When you will be boiling, that why I am saying it is faster. This process is faster than evaporation. And of course, if it is faster, so this is slower than boiling. It will take time. It will depend on temperature, right? Kaisa temperature, uske hisab se evaporation hota hai. Class, this is the basic difference between boiling and evaporation. I hope. अब सबको समझ आ गया है. अब कोई ये नहीं बोलेगा मैम बॉइलिंग और इवेपोरेशन दोनों एक ही मतलब तो है, लिक्विड से गैस ही बन रहे हैं. हाँ ये सेम है, लेकिन कितने चीजें देखो डिफरेंस में आती हैं. सेम तो सिर्फ एक चीज है, देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट वी कैन स्टडी इन डिफरेंसेस. सो ये बेसिक डिफरेंस है. ओके क्लास, नाउ आई वाज टॉकिंग अबाउट इवेपोरेशन, राइट? अभी हम इवेपोरेशन के बारे में बात कर रहे थे. Okay, now we will be seeing
इवेपोरेशन कॉज कूलिंग, राइट? इवेपोरेशन कूलिंग कॉज करता है, हम इसको एक्सपेरिमेंट के साथ करेंगे, ठीक है? देखेंगे आप. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज अ मैन. कंसीडर योर सेल्फ, आप बैठे हुए हो, स्विच ऑफ द फैन, इधर सिट अंडर सन, ठीक है? सन के नीचे बैठो, आपको पता चल जाएगा व्हाट स्वेटिंग इज. स्वेट होता है ना, जब बहुत गर्मी लगती है, पसीना आ रहा है, दैट इज स्वेटिंग. सो दिस इज द पर्सन, एंड द पर्सन इज रियली, यू नो, इट्स, यू कैन सी दैट द पर्सन इज इन रेड कलर, दैट पूरी हीट है, एंड द पर्सन इज स्वेटिंग बैडली. दिस आर हॉट सन देयर, गर्म सन है बिल्कुल ही, यू नो, एंड दिस इज हीट एवरीवेयर एंड ही इज स्वेटिंग, फुल बॉडी इज स्वेटिंग, राइट? सो क्लास, वॉट यू नो, जस्ट ऑब्जर्व. आपको जब स्वेटिंग होती है, आप रन करके आए हो, फॉर एग्जाम्पल, पूरी बॉडी स्वेट कर रही है, बहुत ज्यादा स्वेट कर रही है, आप आके यू जस्ट केम एंड यू जस्ट स्विच ऑन द फैन, सी कितना ठंडा लगेगा, लगता है ना ठंडा? व्हाई, व्हाई यू आर फीलिंग दिस कूलिंग थिंग, दिस कूलिंग प्रोसेस जो मैं बोल रही हूँ, व्हाई यू आर फीलिंग दैट? बिकॉज क्या, देखो, हमारे जो बॉडी पे आपके जो स्वेट है, क्या हुआ है, ये दीज आर स्वेट, ठीक है? मैंने जो बना ली हूँ, दीज आर स्वेट, ओके. तो व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर, हमारी बॉडी में भी कुछ हीट है, राइट? हीट है कुछ बॉडी में, तो हमारी जो बॉडी का हीट है, दिस हीट विल बी यूज्ड टू इवेपोरेट. हमारी बॉडी में पोर्स होते हैं क्लास, ऐसा नहीं है हमारी स्किन आ गई है तो नाउ इट्स ब्लॉक, नो, स्किन में हमारे पोर्स होते हैं. अब ये जो पोर्स हैं, आपकी जो स्वेटिंग हुई है, सो व्हाट विल हैपन, ये जो हीट है आपकी बॉडी में, सभी स्वेटिंग हो रही है, आपकी बॉडी की हीट विल इवेपोरेट ऑल दिस स्वेट, ये सारे स्वेट को इवेपोरेट करेगी, राइट? और ये जब आपके एनवायरनमेंट में मिक्सअप हो जाएगी, ऑफ कोर्स, तो ये सारे जो आपके स्वेट हैं, हीट अप पार्ट से, ये सारे इवेपोरेट हो गए, निकल गए, आपकी बॉडी हो गई है ठंडी, गर्म पार्ट तो निकल गया, उससे यूज करो, आपकी बॉडी गर्म है ना, हम इसको ऐसे यूज कर रहे हैं. आपके इफ यू आर स्वेटिंग, व्हेन एवर यू आर स्वेटिंग एंड ऑब्जर्व इट, जस्ट स्विच ऑन द फैन, यू विल फील कूल, राइट? बिकॉज इवेपोरेशन, evaporation process is occurring there. Evaporation, आपका sweat जो है, for example, अगर मुझे यहाँ sweat आ रहा है, so मेरे को यहाँ पर जितने भी pores हैं, है ना, that my body, heat of my body is helping to evaporate all the sweat, and this evaporation process is causing cooling. ये cooling को cause कर रहा है. This is the basic, you know, the reason between, reason behind this, कि cool क्यों feel करता है. अब कोई भी आपसे पूछे कि भाई ठंडा क्यों लग रहा है, अब आपको पास technical reason पता है, ठीक है? Now you can tell exactly कि आपको evaporation cool कैसे cause करता है. Okay, now class, we will study some factors affecting rate of evaporation. कुछ factors के बारे में हम पढ़ेंगे, जैसे कि temperature. आप सबने देखा होगा temperature बहुत गर्मी है, अरे इतनी गर्मी है, क्या होगा, इवेपोरेट होगा ज्यादा ही कम होगा, ज्यादा होगा कम होगा, करो लिखो, ज्यादा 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 या कम कम कम, लिखो कमेंट बॉक्स में. बहुत ज्यादा गर्मी है, सी रेट ऑफ इवेपोरेशन, क्लास व्हाट डू यू मीन बाय रेट ऑफ इवेपोरेशन, बेसिकली स्पीड ऑफ इवेपोरेशन, कितनी स्पीड से इवेपोरेट हो रहा है. इवेपोरेशन होता है ना, जब आपका लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होता है, तो ये कितनी स्पीड से हो रहा है, कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट कर रहे हैं. पहला तो है टेम्परेचर. फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पर, कैन यू सी ओवर हियर दिस पिक्चर, क्लॉथ्स आर देयर, क्लॉथ आपके यहाँ पर सूख रहे हैं, राइट? ओके, एंड द एनवायरनमेंट, इट इज हॉट एनवायरनमेंट. अगर एनवायरनमेंट बहुत गर्म है तो क्या होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन भी ज्यादा जल्दी होगा, स्पीड ऑफ इवेपोरेशन विल बी इंक्रीज, राइट? ज्यादा गर्मी है, जल्दी कपड़े सूखते हैं, तभी हम ऐसे होते हैं, कभी हम रात को कपड़े, यू नो, कभी भी आप रूफ पे या फिर कहीं पे भी आप इसको ड्राई के लिए नहीं रखते हो. यू ऑलवेज सी, ओ आज सन आया हुआ है, एंड देन यू यूज टू, यू नो, टेक योर क्लॉथ एंड यूज टू ड्राई इट अप, राइट? जस्ट बिकॉज ऑफ टेम्परेचर, बिकॉज हॉट टेम्परेचर, ज्यादा टेम्परेचर है, इवेपोरेशन, रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा.
ये तो हो गया पहला फैक्टर. सेकंड फैक्टर इज विंड स्पीड. विंड स्पीड क्लास, कैन यू सी ओवर हियर, जो क्लॉथ है ये कितनी हवा आ रही है, एंड द क्लॉथ्स आर यू नो काइंड ऑफ अ फ्लाइंग. अगर ये क्लिप्स नहीं होती ये उड़ जाते, राइट? बिल्कुल हवा चल रही है बहुत ही. तो क्या हो रहा है, विंड स्पीड बेसिकली जितनी विंड होगी, मैंने बहुत तेज विंड चला दी, राइट? तो जितनी विंड होगी उतनी तेज रेट ऑफ इवेपोरेशन. मैंने फॉर एग्जाम्पल, कभी हम घर पे भी यू नो यूजुअली पीपल यूज टू डू दिस, फैन के नीचे आप इफ यू कीप समथिंग, वो जल्दी स्पीड से इवेपोरेट हो जाएगा, सूख जाएगा. आप उसको नॉर्मल प्लेस पे रखो जहाँ आपने आपने विंड नहीं है, जहाँ टेम्परेचर नहीं है, वहां पर इट विल टेक टाइम, इट विल टेक सम टाइम टू ड्राई, बट विंड प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल क्लास. विंड जो है, दिस इज अनदर फैक्टर दैट इज अफेक्टिंग इवेपोरेशन, राइट? ओके, अनदर फैक्टर इज सरफेस एरिया. व्हाट आई मीन बाय सरफेस एरिया, हम मैथ में आपने पढ़ा होगा, मैथ्स में सरफेस एरिया, इसका कितना सरफेस एरिया, इसका फॉर्मूलेज एंड ऑल. हम फॉर्मूलेज नहीं पढ़ रहे हैं यहाँ पर, लेकिन हैव अ लुक सरफेस एरिया. दोनों फोटोज को ध्यान से देख, मैंने एक जगह तो कपड़े अच्छे खासे खोल के ऐसे रखे हैं सुखाने के लिए, दूसरी जगह मैंने सिर्फ ऐसे पैक करा और टांगो, ठीक है? अगर मैं मान लो फॉर एग्जाम्पल फुल तय करके, फुल यू नो क्रीज के साथ एवरी, एंड आई एम जस्ट लेटिंग दैट क्लोथ टू ड्राई, क्या होगा? ड्राई होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा. ये वाला जो क्लोथ है ये ड्राई जल्दी नहीं होगा. दिस क्लोथ, द वन हु हैव अ ग्रेटर सरफेस एरिया, जिनका सरफेस एरिया ज्यादा है वो ज्यादा जल्दी होंगे, राइट? क्योंकि हर जगह आपके यहाँ पर हमें क्या लगता है, यहाँ पर सन की हीट आ रही है, दैट्स व्हाई आपका जल्दी जल्दी गर्म हो रहा है, राइट? जल्दी जल्दी इसको इवेपोरेट हो रहा है. ये दिस इज द रीजन. सरफेस एरिया जितना ज्यादा होगा उतनी ज्यादा आपका इवेपोरेट होगा, स्पीड ऑफ इवेपोरेशन होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन होगा. सरफेस एरिया जितना कम है, कैन यू सी ओवर हियर, अगर मैं कपड़े एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर बहुत सारे 10 कपड़े एक के ऊपर लगा दूं, क्या कपड़े सूखेंगे? नहीं सूखेंगे, राइट? सो अगेन, सरफेस एरिया ज्यादा है, रेट ऑफ इवेपोरेशन भी ज्यादा है. सो दिस इज द थर्ड फैक्टर. ओके क्लास, ये एक एक्सपेरिमेंट करके देखना, सरफेस एरिया का ही है. क्लॉथ तो आपने ऑब्जर्व कर लिया, एक बार जस्ट टेक अ प्लेट एंड अ कप, जस्ट पुट वाटर इनटू द प्लेट, ऑब्जर्व इट, इसमें जल्दी आपका इवेपोरेशन होगा या इसमें होगा. यू आर टेकिंग अ ग्लास नाउ एंड उसमें आपने पानी रखा, किसमें ज्यादा जल्दी? इसका ज्यादा सरफेस एरिया है, राइट? जिसका ज्यादा सरफेस एरिया है उसका आपका इवेपोरेट जल्दी होगा. फॉर एग्जाम्पल सी ओवर हियर, नाउ देयर इज अ प्लेट एंड देयर इज अ कप, राइट? सो ज्यादा सरफेस एरिया है एंड लो सरफेस एरिया, कम है सो इवेपोरेशन इवेपोरेशन विल बी डिक्रीज, धीरे धीरे इवेपोरेट होगा, है ना? टाइम लगेगा. एंड और अगर इफ यू आर पुटिंग इनटू द प्लेट, इवेपोरेशन विल बी इंक्रीज बिकॉज सरफेस एरिया ज्यादा है. तभी आपने किसी किसी लोगों को देखा होगा, यू नो टी, व्हेन दे आर ड्रिंकिंग टी इधर कॉफी, व्हाट दे यूज्ड टू डू, प्लेट में डाल लेते हैं. व्हाई? सरफेस एरिया बढ़ गया एंड नाउ वो जितनी गर्म थी ठंडा जल्दी हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा, दैट्स व्हाई ठंडी जल्दी हो जाएगी. तो हमने पढ़ा है ना, इवेपोरेशन कॉज कूलिंग, इवेपोरेशन कॉज कूलिंग, राइट? तो वही वाली बात है, जितना ज्यादा जल्दी इवेपोरेट होगा उतना ज्यादा वो जल्दी कूल हो जाएगा, ठीक है? ओके, नेक्स्ट क्लास ह्यूमिडिटी. ह्यूमिडिटी आल्सो प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ह्यूमिडिटी, आई गेस दिस इज द फोर्थ, यहाँ पर फोर पॉइंटर कर लो, ठीक है? ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी क्या है? बेसिकली वॉटर वेपर. ह्यूमिडिटी यही होते हैं, आप कभी बोलते हैं आज तक बहुत ह्यूमिड है, पसीना आ रहा है, क्यों? एक हॉट और ह्यूमिड में बहुत फर्क है. चिपचिपापन, राइट? ये चिपचिप वाला पन कब फील होता है? जब वाटर वेपर हमारे एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा एनवायरनमेंट में आपके वाटर वेपर्स हैं, तब आपको ये ह्यूमिडिटी फील होती है. ओके, सी ओवर हियर, ये बिल्कुल ड्राई रीजन है ना, ये ड्राई है और ये पूरा वेट रीजन है, पूरा यू नो फुल ऑफ ग्रीनरी एंड एवरीथिंग. यहाँ पर
This area is not humid, but this area is full of humid. कैन यू सी दिस पार्टिकल्स, कितने वाटर वाटर वेपर्स हैं यहाँ पर, पूरे पार्टिकल्स ही, इतने सारे वाटर वेपर्स हैं ह्यूमिड एरिया में। तो क्लास अब बताओ, अगर ह्यूमिडिटी है एक जगह, इवेपोरेशन ज्यादा होगा या कम? लिखो कमेंट बॉक्स में, सोचो। बहुत ह्यूमिड है, इवेपोरेशन ज्यादा है या कम? हाँ, एनी गैस, ये क्या होगा? ह्यूमिड बहुत ज्यादा है तो क्या होगा? यहाँ पर हमारे ऑलरेडी वाटर वेपर कम है, यहाँ तो पहले से ही बहुत वाटर वेपर है। पूरे इन्वायरमेंट में चारों तरफ इतने वाटर वेपर्स हैं कि उनको चाहिए ही नहीं, इवेपोरेट क्यों करें? इवेपोरेट करने से क्या हो रहा है? फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पर क्लोथ्स बना देते हैं, चलो लेट मी जस्ट लेट सी, मेरी ड्रॉइंग कुछ खास नहीं है। ओके, दिस इज काइंड ऑफ अ क्लॉथ, ठीक है? ओके, तो इवेपोरेशन मैंने बोला था क्या हो रहा है इन जिस, ओके फॉर एग्जाम्पल दिस क्लॉथ इज वेट, इवेपोरेट होगा, जो भी पानी है क्लॉथ का, दिस विल इवेपोरेट। पानी कहाँ आ गया? एनवायरमेंट में आ गया। लेकिन ओवर हियर पानी के वाटर वेपर्स तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा है एनवायरमेंट में, एनवायरमेंट को नहीं चाहिए और वाटर वेपर, तो रेट ऑफ इवेपोरेशन हो जाएगी कम, वो इवेपोरेट होगा ही नहीं, राइट? क्योंकि ऑलरेडी एनवायरमेंट में बहुत वाटर वेपर है, वेपोरेशन हो जाएगी कम। तभी आप जहां ह्यूमिडिटी कम है वहां आपके क्लोथ्स, वहां आपके यू नो यू विल बी फीलिंग लाइक आपका पानी, एवरीथिंग विल इवेपोरेट फास्ट। बट जहां ह्यूमिड है वहां पर कहीं पर भी इवेपोरेशन नहीं फास्ट होगा, कम ही होगा, ठीक है? क्योंकि रीजन सबको पता चल चुका है, क्योंकि आपके वाटर पार्टिकल, वाटर वेपर्स बहुत ज्यादा प्रेजेंट है ऑलरेडी इन्वायरमेंट में, द इन्वायरमेंट डू नॉट नीड मोर वाटर वेपर्स, इसलिए इवेपोरेशन कम हो, ठीक है क्लास? सो दीज वर हम फोर फैक्टर्स दैट वर इफेक्टिंग द रेट ऑफ इवेपोरेशन, रेट ऑफ इवेपोरेशन इन द सेंस स्पीड ऑफ इवेपोरेशन। फर्स्ट इज टेम्परेचर, विंड स्पीड, एंड देन दी जस्ट अ सेकेंड, या विंड स्पीड, सर्फेस एरिया एंड ह्यूमिडिटी। सो एवरी वन जस्ट रिमेंबर दिस, राइट? बहुत ईजी है, आप रिलेट कर सकते हो अपने लाइफ के साथ, ये सारे फैक्टर इफेक्ट करते हैं इवेपोरेशन में। ओके, नाउ दिस इज द बेस्ट थिंग, रीजनिंग क्वेश्चन। रीजनिंग क्वेश्चन हम करेंगे, हम एक एक चीज के रीजन पूछेंगे, अपन केमिस्ट्री में इतने होते हैं, ये हो रहा है क्यों नहीं हो रहा, ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, इन सब के पीछे ना रीजन होता है। ऐसा नहीं होता मैजिक है, हर एक चीज के पीछे मैजिक नहीं होता, मैजिक कुछ होता ही नहीं है, राइट? हर एक चीज के पीछे रीजन है। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज दिस, ड्रॉप्स ऑन बॉटल आफ्टर रिमूविंग फ्रॉम फ्रिज। आप कभी भी बॉटल को फ्रिज से निकालो, ऐसे ड्रॉप देखते हो, ऐसे ड्रॉपलेट्स होते हैं बॉटल पे, क्यों? क्या ये मैजिक है? हाँ, इज इट अ मैजिक? अभी मैंने बोला मैजिक तो कुछ होता ही नहीं है, तो ये क्या मैजिक है? नो क्लास, दिस इज नॉट मैजिक। हमने यहाँ क्या पानी, इसको पानी में ऐसे आपने डाला है कहीं, तभी आपको ये पानी दिख रहा है, ड्रॉपलेट दिख रहे हैं, या किसी ने इसके ऊपर पानी फेंका है, किसी ने स्पिल किया इसके ऊपर पानी? नो, वो भी नहीं करा। सो व्हाई दिस ड्रॉपलेट इज देयर, व्हाई के व्हाई यू नो व्हाई यू व्हेन एवर यू आर पुटिंग, यू आर टेकिंग आउट द बॉटल फ्रॉम द फ्रिज, सो व्हाई यू आर एबल टू सी दीज वाटर ड्रॉपलेट्स ऑन द बॉटल? बिकॉज इसके पीछे रीजन सुनो क्लास। फॉर एग्जाम्पल, आपका ये जो पानी है ये क्या है? बहुत ठंडा, मैं यहाँ लिख देती हूँ, बहुत कूल, राइट? बहुत ठंडा पानी है। ओके, अब इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट जो है वो क्या है? हॉट। एज कंपेयर टू दिस बॉटल, इन्वायरमेंट इज हॉट, राइट? तो क्या हमने पढ़ा था, जब हमारी स्टेट ऑफ मैटर चेंज होता है एक गैस से एक लिक्विड में, गैस से लिक्विड में जब कन्वर्ट होता है, राइट? जब हमारा गैस से लिक्विड में हमने कन्वर्ट पढ़ा था, और हमने लिक्विड से गैस में भी कन्वर्जन पढ़ी थी। तो क्लास मैंने पूरा आपको एक्सपेरिमेंट के साथ करके दिखाया था कि आपके पास पानी है, राइट? पानी इवेपोरेट हो गया, एंड वो पानी क्या हो गया? कंडेंसेट। एंड दिस कंडेंसेट जो पानी था वो फाइनली वॉटर बन गया था, राइट? दिस वॉज द रीजन बिहाइंड लिक्विड से गैस कैसे बना। यहाँ ऑलरेडी इन्वायरमेंट
बहुत गर्म है, जब ये कूल इन्वायरमेंट के साथ कांटेक्ट में आएगा, ये इन्वायरमेंट में आएगा, कंडेंसेट हो जाएगा, गैस आपकी बन जाएगी लिक्विड, और आपके यहाँ पर ड्रॉपलेट्स आपको दिखने लग जाते हैं। तभी आप कहीं पर भी ठंडा पानी, वेदर इट्स अ ग्लास वेदर इट्स अ बॉटल, आपको ड्रॉपलेट्स दिखेंगे, बिकॉज कंडेंसेशन हो रही है ग्लास यहाँ पर। ये वाला प्रोसेस, कंडेंसेशन, ये वाला प्रोसेस इज गोइंग ऑन, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट। रेन होती है, रेन आ रही है, दिस इज द प्रोसेस ऑफ कंडेंसेशन। यहाँ पर गैस इज फॉर्मिंग इनटू अ इनटू अ लिक्विड, कंडेंसेशन इज गोइंग ऑन। यस, सो दिस इज द रीजन। ओके क्लास, अगली बार मैजिक मत बोलना, ठीक है क्लास? नेक्स्ट, व्हाई डू वी वियर कॉटन क्लॉथ्स इन सम? कॉटन क्लॉथ हम समर में क्यों पहनते हैं? आपने देखा होगा गर्मियों में आपके स्कूल यूनिफॉर्म भी कॉटन के होते हैं, राइट? एंड व्हेन इट कम्स इनटू विंटर तो कॉटन हटा देते हैं। हम समर में ही कॉटन क्यों पहनते हैं? हर एक के पीछे रीजन होता है, मैजिक नहीं है, हर एक के पीछे रीजन है। विल सी, ये देखो, दिस इज योर जस्ट स्किन, यहाँ पर जस्ट समझो ये स्किन है, उस पर आपके आ गया है स्वेट, ठीक है? स्वेट आ गया है, पसीना आ गया है, आपने क्या पहन रखा है? कॉटन क्लोथ, यू आर वेयरिंग कॉटन क्लोथ। कॉटन क्लोथ इज द क्लोथ विच इज वेरी गुड इन ऑब्जर्विंग, इन एब्जॉर्विंग दी योर स्वेट, वेदर इट्स वॉटर, इट्स वेरी गुड मटीरियल फॉर एब्जॉर्विंग स्वेट। तो यू आर वियरिंग कॉटन क्लॉथ एंड गर्मी में बहुत स्वेट आता है, राइट? सो एब्जॉर्ब स्वेट एंड क्लास, दिस इज वेरी कॉटन क्लॉथ आर गुड इन एब्जॉर्बिंग दिस स्वेट एंड टू इवेपोरेट ऑल्सो। तो आप ये देख सकते हो इजिली इवेपोरेशन, तो दैट्स वाई हम समर में हम कॉटन क्लॉथ प्रेफर करते हैं, क्योंकि इवेपोरेशन इजिली हो रहा है एंड एब्जॉर्ब भी स्वेट इजिली हो रहा है। कॉटन का मटेरियल, जो कॉटन मटेरियल है ना, उनका स्पेशलिटी यही होती है, इवेपोरेशन कॉज कूलिंग। इवेपोरेशन ज्यादा है और कूलिंग भी ज्यादा होगी, कूलिंग आपको उतनी जितना ज्यादा इवेपोरेशन होगा, कॉटन क्लॉथ पहन रखा है, इवेपोरेशन बहुत जल्दी होगा, बिकॉज कॉटन मटेरियल ना, उसका फीचर, इसका मेन थिंग यही है कि वो एब्जॉर्ब करेगा एंड इवेपोरेट जल्दी करेगा। जितनी जल्दी इवेपोरेट होगा उतना ज्यादा आपको कूल फील करेगा, राइट? वही हमने जो स्वेट का पढ़ा था, तो आपका स्वेट है, आप आ रखा है, यू आर स्वेटिंग लाइक हेल एंड यू आर जस्ट सिटिंग अंडर द फैन, जस्ट अंडर फैन, नॉट इवन एसी और कूलर, जस्ट अंडर फैन। व्हाट विल हैपन? इवेपोरेशन बहुत जल्दी होगा, हर जगह से स्वेट इवेपोरेट हो जाएगा, आपको ठंडा लगेगा, राइट? तो सेम ओवर हियर, दिस क्लॉथ कॉटन क्लॉथ विल एब्जॉर्ब द स्वेट एंड इट विल हेल्प इन इवेपोरेटिंग इजिली, ठीक है? नाउ अर्थन पॉट कूल्स वाटर इनसाइड। आपने कभी अर्थन पॉट क्या होते हैं? मटके, जो ये मटका देखो यहाँ पर, ये आपने कभी भी इसके अंदर पानी देखा होगा, हमेशा ठंडा रहता है, क्यों? कभी इसको फ्रिज में रखा हुआ देखा है कि इसको फ्रिज में रखा हुआ है? नहीं देखा है, लेकिन इसमें पानी तब भी ठंडा रहता है। व्हाई? व्हाट इज द रीजन? इसके अंदर क्लास क्या होता है? माइनर माइनर पार्टिकल, नॉट पार्टिकल, दे आर माइनर माइनर पोर्स, ऐसे छोटे छोटे होल्स हैं, इतने बड़े भी होल नहीं कि पानी लीक कर रहा है, बहुत छोटे माइनर माइनर होल है। कभी ऑब्जर्व करना, कोई भी मटका होगा उसको ध्यान से ऑब्जर्व करो, ठीक है? इफ यू हैव माइक्रोस्कोप यू कैन ऑब्जर्व फ्रॉम दैट। बहुत छोटे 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 होल है इसके अंदर। क्या हो रहा है? आपके जितने भी हीट है इस मटके के अंदर, गर्म हो जाता है, इन्वायरमेंट गर्म है, ये भी गर्म हो गई, जितनी भी हीट है इन पोर से वो हीट बाहर निकल जाती है। इतने पोर है कि वो टाइम नहीं निकाल लगाते, वो सीधा इवेपोरेट हो जाते हैं। अब इवेपोरेशन ज्यादा होगा तो कूलिंग ज्यादा होगी, राइट? तो इवेपोरेशन, इतने पोर है, इवेपोरेशन यहां से हो रहा है, वहां से हो रहा है, हर जगह से इवेपोरेशन हो रहा है, तो कूलिंग उतनी ही जल्दी होगी। सो क्लास, ये तो अब हम थोड़ा सा इसको इस फिगर से जानते हैं। लेट मी जस्ट रब दिस सो दैट यू वोंट कंफ्यूज। ओके क्लास, नाउ हैव अ लुक। मैंने यहाँ पर, आई एम शोइंग दिस पिक्चर दैट दिस इज अ पॉट, अर्थन पॉट। इफ यू सी दिस, बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं,
बहुत माइनर पोर दैट यू कांट इवन सी, आपको माइक्रोस्कोप लगाना पड़ेगा, बहुत माइनर माइनर पोर्स होते हैं जो पानी लीक नहीं करेंगे, पानी नहीं आएगा ओके ये तो पानी गिर रहा है, नो पानी नहीं आएगा, माइनर पोर। इनका क्या काम है, क्या काम है, जस्ट टू इवेपोरेट जितनी भी हीट है। यहाँ पर हीट को हम ट्राइंगल से सिंबलाइज करते हैं क्लास, तो आई विल ऑलवेज यू नो सिंबलाइज हीट बाय ट्राइंगल। सो जितनी भी हीट है हम वो क्या होगा, इन पोर से इवेपोरेट हो जाएगा, फ्रॉम एवरीवेयर हीट विल गो आउट, सो वॉटर विल बी कूल, वॉटर विल बी कूल, ठंडा पानी होगा। स्मॉल अमाउंट ऑफ वॉटर इवेपोरेट थ्रू पोर इन मटकास रिजल्टिंग इन कूलिंग्स, राइट। ये स्मॉल इन ये इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पर पोर का। पोर नहीं होते, ये गर्म होता बहुत ज्यादा, हमेशा ये कहीं पेड़ के नीचे रखा, ऐसे आप कभी पब्लिक में देखो मटकास जो रखते हैं, राइट, कभी पेड़ के नीचे रखा होता है, कभी कहीं रखा होता है, बाहर ही होता है, कभी फ्रिज में नहीं होता है। यहाँ पर ये पोर बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है एक मटके के पानी को ठंडा रखने में, ठीक है। ओके, अब आई होप कि नोबडी विल पुट मटका इनटू फ्रिज, यार ये तो पानी ठंडा ही नहीं है, फ्रिज में रख दो, नहीं है तो चेंज दी मटका, ठीक है, क्योंकि आपके विद टाइम द पोर ऑल्सो यू वॉट दे यूज टू क्लॉक, राइट, थोड़े से क्लॉक हो जाते हैं, सो जस्ट चेंज दी मटका अनदर पोर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अ डाइवर इज एबल टू कट थ्रू वाटर। ये मैंने फर्स्ट जो क्लास थी उसमें मैंने आपको दिया था, राइट। आई वाज आस्किंग यू टू गिव यू नो राइट व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय दिस क्वेश्चन, क्या रीजन होगा। अ डाइवर इज एबल टू कट थ्रू वाटर इन अ स्विमिंग पूल, देखो ये डाइवर है, बिल्कुल कट करते हुए पानी के अंदर चले गए, राइट। व्हिच प्रॉपर्टी ऑफ मैटर डज दिस ऑब्जर्वेशन शो, प्रॉपर्टी क्या है, व्हाट इज द प्रॉपर्टी ओवर हियर, क्या प्रॉपर्टी है ये बताओ। The property over here is that particles, water particles जो है, they have space between them. देखो ये particles है, right? They have space between them. ये देखो space है ना, बीच में space. तो moment the diver, you know, just dived into the water, particles moved aside. Space है, move तो कर सकते हैं इधर से उधर, right? आपके पास अगर solid होता पार्टिकल्स मूव नहीं कर सकते, राइट। आपका मान लो यहाँ फ्रीज होता है, ये पूरा आइस से ये सॉलिड है, पार्टिकल मूव नहीं कर सकते क्योंकि पार्टिकल इतने क्लोजली अटैच है, कहाँ जाएंगे पार्टिकल्स। लेकिन इन वॉटर पार्टिकल्स थोड़े से लूजली पैक्ड है, तो द मोमेंट डाइवर इज डाइविंग इन टू द वॉटर पार्टिकल विल मूव असाइड एंड डाइवर जो डाइवर है विज एबल टू the water, cut through water in the swimming pool. Okay. Arrange the following in the order of increasing intensity. ठीक है? Arrange the following in the order of increasing density. क्या होता है density? Density is equal to mass upon volume. ये formula होता है class. Density is equal to mass upon volume. Right? Okay. तो ये कुछ मैंने दिया है. Some just a second. Yeah. तो there are some objects. Air, एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी, हनी, वॉटर, चौक, आयरन, ये कुछ है। इनमें से यू हैव टू टेल किसकी डेंसिटी ज्यादा है, सबसे ज्यादा ज्यादा, ऐसे करके यू हैव टू अरेंज दिस। हाउ यू विल आइडेंटिफाई डेंसिटी किसकी ज्यादा है, अभी तो मैंने बता दिया डेंसिटी इज मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है, मास अपॉन वॉल्यूम, राइट। क्लास आप बता सकते हो किसका मास ज्यादा होगा, किसका मास कम होगा, किसका बहुत कम होगा। यस, बिल्कुल। आप देखो यहाँ पर डेंसिटी ऑफ मैटर, यहाँ देखो एक हमने कॉर्क ले लिया है ना, बॉटल्स के ऊपर आता है, सो ये फ्लोट कर रहा है। हमने वुड लिया, सो नाउ इट्स लाइक सेमी, यू नो आधा पानी के बाहर है आधा अंदर है। नाउ वी टुक एल्यूमिनियम, इट्स फुली इमर्ज्ड, फुल अंदर ही पानी में डिप है, राइट। व्हाट इज हैपनिंग, सो क्लास ओवर हियर व्हाट will be the reason, density, solid की density सबसे ज्यादा होगी, इसीलिए aluminium नीचे था, right? इसका mass पे भी depend कर जाएगा। आप ये मत बोलना कि मैम solid तो food भी है, ये क्यों नहीं आया, mass पे भी matter करता है, aluminium का mass ज्यादा है इसलिए वो नीचे है, पानी के नीचे डूब गया है। वुड की डेंसिटी उससे कम है इसलिए वो सेमी इमर्ज्ड है, एंड कॉर्क की दो दैट आल्सो अ सॉलिड बट उसका मास और कम है,
डेंसिटी इस पे मैटर करती है क्लास, सॉलिड, लिक्विड एंड देन गैस। सबसे हल्का गैस, फिर लिक्विड, सबसे भारी डेंसिटी आपका सॉलिड। सो डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम। तो हम क्या करेंगे, वी विल जस्ट कैटेगराइज, हम इनको लिस्ट कर देते हैं बेस्ड ऑन इट्स डेंसिटी, बेस्ड ऑन इट्स यू नो स्टेट्स ऑफ मैटर, वेदर इट्स सॉलिड, वेदर इट्स लिक्विड, वेदर इट्स गैस, उसके बेसिस पे इनको कर देते हैं अलग। ओके, नाउ एयर इज गैस, राइट? एयर एक गैस है। एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी इज ऑल्सो गैस, एग्जॉस्ट आ रहा है लेकिन प्लस में एग्जॉस्ट पार्टिकल्स भी है। सिर्फ एयर नहीं है, गैस नहीं है, एग्जॉस्ट पार्टिकल भी और एडिशन में है। हनी, हनी क्या है? सेमी सॉलिड है। पानी मतलब हनी क्या है? लिक्विड सा है लेकिन पानी जैसा ही दिखता है, लेकिन वो उससे हल्का सा हैवी होता है, पानी जैसा फ्लो नहीं करता। तो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग सेमी सॉलिड। ठीक है, इट्स नीदर अ लिक्विड नॉर अ सॉलिड, इट्स अ सेमी सॉलिड। वाटर लिक्विड, चॉक सॉलिड है, आयरन सॉलिड। क्लास, सो नाउ वी डिस्टिंग्विश्ड ऑल द, वी ऑलरेडी कैटेगराइज्ड ऑन द बेसिस ऑफ सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, हमने कर दिया। अब आपको देखना है, सबसे पहले होता है किसकी डेंसिटी, सॉलिड की। देख लो सॉलिड कौन है, आयरन है, सबसे पहले डेंसिटी किसकी होगी, आयरन की होगी। फिर किसकी है सॉलिड में, चॉक की है। देन सी सॉलिड, सेमी सॉलिड, हनी था, हनी। देन लिक्विड पे आते हैं, एक ही लिक्विड है सो वाटर। नाउ कम ऑन टू द नेक्स्ट, गैस थोड़ा और हैवी, एग्जॉस्ट पार्टिकल इज देयर, सो एग्जॉस्ट फ्रॉम चिमनी। एंड देन फाइनली द गैस, गैस इज द लाइटेस्ट, the one which you know where have the lightest density, so air will be at the end, right? So this will be the arrangement. Iron sabse zyada iron ki density hai, air ki sabse kam density hai. Class, I hope you will remember this. Density is equal to mass upon volume. Mass bahut matter karta hai, volume matter karta hai density define karne mein. Theek hai, okay. ओके, अभी वी विल बी सीइंग मोर एग्जांपल। मैंने बोला व्हाई डज आइस फ्लोट, आइस तो सॉलिड है, आइस क्यों फ्लोट कर रही है? मैंने तो बोला डेंसिटी, जैसे अगर सॉलिड होती है तो वो क्या होगा, नीचे तो इसको नीचे होना था पानी के, एब्जॉर्ब हो जाना था नीचे, राइट? तो व्हाई द आइस इज फ्लोटिंग, व्हाई इट्स नॉट स्मर्ज्ड, बिकॉज आइस इज लेस डेंस, बिकॉज व्हेन वाटर फ्रीज इनटू आइस, आइस इट हैज स्पेस इन इट व्हिच कंटेन एयर। मेरे पास पानी था, इसको मैंने फ्रीज कर दिया, मैंने क्या कर दिया, फ्रीज, क्या हो गया मेरा, आइस क्यूब बन गया। जब मेरा ये आइस क्यूब बना है, इसके अंदर स्पेस बन गई है, तो ये सॉलिड है लेकिन देयर आर सम स्पेस इन द पार्टिकल्स, और इन स्पेस के बीच में है एयर, इन स्पेस के बीच में क्या प्रेजेंट है, एयर, कंटेन एयर, वेयर एज वॉटर डज नॉट हैव एनी सच स्पेस। वाटर के पास जो ये इसमें स्पेस है, वाटर के पास, अभी वाटर के पार्टिकल में भी स्पेस होती है, बट जैसी स्पेस आपकी आइस के अंदर है, वैसी स्पेस आपकी स्पेस नहीं है आपके वाटर में। दैट्स व्हाई सॉलिड, दैट्स व्हाई आइस क्यूब इज सॉलिड, एंड डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट इट इज सॉलिड, इट इज फ्लोटिंग ऑन द वाटर, ये रीजन है। अब ये नहीं कहना कि मैम ये सॉलिड है, ये क्यों आपको ऊपर तैर रहा है, ठीक है, बिकॉज इसकी जेट यू नो फुल अरेंजमेंट है पार्टिकल्स का, दे आर लेस डेंस, व्हाई दिस, बिकॉज ऑफ द स्पेस, दे कंटेन एयर, ठीक है, दिस इज द रीजन। ओके क्लास, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ स्टेट ऑफ मैटर, ये हम ऑलरेडी बहुत बार कर चुके हैं, रिजिडिटी, हम एक बार क्विकली पढ़ लेते हैं क्या है रिजिडिटी, हम ओके जस्ट अ सेकेंड, देखो रिजिडिटी, आप देखो ये है सॉलिड का, सॉलिड के पार्टिकल्स ऐसे अरेंज होते हैं बिल्कुल एक दूसरे के साथ साथ, देयर इज नो स्पेस, इंटरमोलिकुलर स्पेस है ही नहीं, एंड इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, राइट? ओके, नाउ दिस इज लिक्विड, ये लिक्विड है, राइट? ओके, जस्ट ओके, नाउ आई विल जस्ट क्विकली शो गैस ऑल्सो, दिस इज गैस, और पार्टिकल्स दूर हो गए, देयर मोर स्पेस, मोर एयर, राइट? सो ये रिजिडिटी की बात करी गई है, दे आर रिजिड, दे आर नॉट रिजिड, दे आर ऑल्सो नॉट रिजिड। कंप्रेसिबिलिटी, कंप्रेस का क्या मतलब है, प्रेस, आप उसको दबा सको,
सॉलिड को दबा सकते हो, कंप्रेस कर सकते हो? नो no. ठीक है, आप लिक्विड को कर सकते हो? दे कैन बी कंप्रेस्ड, यस दे कैन बी कंप्रेस्ड, यस ओके, दे कैन बी कंप्रेस्ड वेरी इजिली. ये कैसे वेरी इजिली क्यों लिखा हुआ है? परफ्यूम, परफ्यूम को अपनी कंप्रेस करके बनाया है, गैस थी वो, राइट? सो कंप्रेस वेरी इजिली. फ्लूइडिटी, दे कैन नॉट फ्लो, दे कैन फ्लो, राइट? फिलिंग अ गैस कंटेनर, दे हैव अ डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम. दे डू नॉट फिल अ गैस कंटेनर कंप्लीटली, दे हैव अ डेफिनेट वॉल्यूम, सो दे डू नॉट फिल अ गैस कंटेनर कंप्लीटली. ठीक है, दे हैव नो डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम. ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, मैं जस्ट एक बार रीड कर रही हूँ कि आपको रिवाइज हो जाए. शेप, दे हैव डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम, डेफिनेट वॉल्यूम, ठीक है, नॉट डेफिनेट शेप. डेफिनेट इज फिक्स, नो डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम. काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? वो एनर्जी जिस एनर्जी से पार्टिकल मूव कर रहे हैं. तो बेसिकली क्या है यहाँ पर, द पार्टिकल हैव वेरी लेस काइनेटिक एनर्जी बिकॉज इंटरमोलिकुलर स्पेस जो है वो है ही नहीं. तो मूव क्या करेंगे? तो वेरी लेस, बहुत ही लेस है. यहाँ पर क्या है, द पार्टिकल हैव सम काइनेटिक एनर्जी बिकॉज देयर इज सम स्पेस, एंड हैव लार्ज काइनेटिक एनर्जी बिकॉज यहाँ पर बहुत स्पेस है इसलिए काइनेटिक एनर्जी है ज्यादा. डेंसिटी, हैव हाई डेंसिटी, बहुत ज्यादा डेंसिटी है. हमने अभी पढ़ा है सॉलिड में डेंसिटी ज्यादा होती है, फिर हमारे लेस डेंसिटी, एंड दिस इज द लीस्ट आपके गैस में, दिस इज द लीस्ट डेंसिटी. तो दिस इज द डिफरेंस. कुछ भी आ जाए क्लास, आपको स्टेट ऑफ मैटर में डिफरेंशिएट करने में आपको यू कर देना है, राइट? अभी हम कुछ कुछ क्वेश्चंस कर रहे हैं रीजनिंग, ये देखने के लिए कि कुछ मैजिक नहीं होता है. मैजिक जो भी कर रहे हैं ना, हर एक के पीछे रीजन होता है, हर एक के पीछे, ठीक है? जैसे ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास, हम 0 डिग्री सेल्सियस या उससे लेस, दैट इज आइस, वो क्या बन जाता है? सॉलिड, राइट? दैट इज आइस. 0 डिग्री सेल्सियस इज अ फ्रीजिंग, फ्रीजिंग टेम्परेचर, राइट? ओके, 0 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक दिस इज वाटर, वाटर फॉर्म हो जाता है, आइस से वाटर बन जाता है. नाउ सॉलिड से क्या बन गया? सॉलिड से बन गया लिक्विड. ओके, नाउ 100 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है, 100 डिग्री सेल्सियस क्या है? बॉइलिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट है. इससे ज्यादा है बन गया स्टीम, दैट इज गैस. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना. 0 डिग्री सेल्सियस फ्रीजिंग है, जब आपका फ्रीज हो जाती है, आपकी आइस बन गया है. 100 डिग्री सेल्सियस वो टेम्परेचर है जब आपका वाटर, वाटर जो लिक्विड है वो इवेपोरेट करने लग जाएगा, स्टीम में गैस में कन्वर्ट हो रहा है, दैट इज बॉइलिंग पॉइंट, राइट? जस्ट हैव अ लुक ओवर हियर, यहाँ पर मैंने पिक्चर में शो करा है. 0 डिग्री सेल्सियस है क्या है? सॉलिड है, H2O, वाटर को ऐसे ही लिखते हैं H2O. नाउ 100 डिग्री सेल्सियस हो गया, 0 से 100 डिग्री सेल्सियस हुआ, लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, ठीक है? इनके बीच में रहेगा 100 तक, तो लिक्विड में रहेगा. ओके, जैसे ही 100 डिग्री सेल्सियस से मैं आगे टेम्परेचर इंक्रीज करूंगी तो मेरा क्या होगा? सी अगेन ट्राइंगल क्या हो रहा है? हीट. तो इवेपोरेशन स्टार्ट हो जाएगी, वॉटर विल बी कन्वर्टेड इंटू दी गैस, लिक्विड इज कन्वर्टेड इंटू गैस, ठीक है क्लास? तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लो, लिख लो अपने नोटबुक में, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट. 0 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है? व्हाई डज आवर पाम फील कोल्ड व्हेन वी पुट सम एसीटोन और पेट्रोल और परफ्यूम ऑन इट? आपने कभी कोई परफ्यूम आपने आपने ऐड किया, पर मान लो फॉर एग्जांपल इफ यू नॉट ओवर हियर एनीवेयर यू आर ध्यान लगाते, राइट? व्हेनेवर यू आर पुटिंग अ परफ्यूम, तो क्या यू ऑलवेज फील अ कूल, राइट? अभी हम बेस्ट एग्जांपल कोविड चल रहा है, आप क्या करते हो? आप यू नो इतने ज्यादा सैनिटाइजर्स यूज हो रहे हैं, सैनिटाइजर यूज करते हो, ठंडा ठंडा लगता है, लगता ठंडा क्यों लग रहा है ये ठंडा? बिकॉज वोलेटाइल सब्सटेंसेस evaporate easily, taking heat from the palm result in a cooling effect. Volatile substance, basically वो substance जो बहुत जल्दी evaporate करते हैं, जितनी जल्दी evaporate करेंगे उतना ज्यादा cool feel करेंगे. इसका जैसे ही आपने sanitizer डाला, जैसे ही आपने perfume रखा,
इनका इवेपोरेशन, दे आर सो वोलेटाइल, इनका इवेपोरेशन प्रोसेस इतना ज्यादा तेज है कि आपको ठंडा बहुत अचानक से महसूस होता है, क्योंकि इवेपोरेशन इतना तेज है. हमने स्टार्टिंग से पढ़ा है क्लास, इवेपोरेशन, योर इवेपोरेशन अगर आपका ज्यादा है, आपका कूलिंग प्रोसेस भी होगा ज्यादा, और उतना ही आपको ठंडा लगेगा जितनी जल्दी आपका इवेपोरेशन हो रहा है. यही रीजन है आप कॉटन क्लॉथ पहनते हो, क्योंकि वो इवेपोरेट करने में इजी रहता है, इवेपोरेट होता रहता है, आपको ठंडा रहता है, राइट. बाकी क्लॉथ में क्या है, वो इवेपोरेट नहीं कर पाते, दैट्स व्हाई यू फील लिटिल बिट हॉट इन समर स्पेशली. ओके, नाउ क्लास, व्हाई एयर इज यूज्ड टू इन फ्लैट टायर्स. हम टायर्स में क्यों यूज करते हैं एयर्स, भरने में हम एयर क्यों यूज करते हैं, बिकॉज एयर इज यूज्ड टू इन फ्लैट टायर्स ड्यू टू इट्स प्रॉपर्टी ऑफ कंप्रेसिबिलिटी अंडर प्रेशर. जब टायर चल रहे, कुछ प्रेशर लगेगा ना टायर पे, तो कंप्रेस हो जाए. सॉलिड होता तो वो कंप्रेस नहीं होता, राइट. अगर मेरे पास ये सॉलिड है, मैं कितना भी कंप्रेस कर लूं, नहीं हो रहा है. तो एयर जो है, गैस जो है, तो क्या हो रहा है यहाँ पर, that they have the property of compressing, that's why we use air specially to inflate tires, to fill the tires, right. This is the reason, q, just because of its property of compressibility. ठीक है, compressibility की property है, इसलिए ही हम इसको use करते हैं. Okay, now so okay class, just focus. Everybody might be thinking, ma'am कितने ज़्यादा reasoning करा रही हैं, but this is really interesting. बहुत इंटरेस्टिंग है ये, क्यों हम ना ऐसे डेली लाइफ में बहुत बोलते हैं, है ना, एक एक चीज, बट हमें कभी भी रीजन नहीं पता होता है. हम ये सारे रीजन ना हमारे साइंस में पता चलते हैं, दैट्स व्हाई साइंस बहुत इंटरेस्टिंग है क्लास. लास्ट क्वेश्चन है ये, इसके आगे नहीं करेंगे, ठीक है. व्हाई इज साइंस यूज्ड, सॉरी साइंस, अभी मैंने साइंस बोला ना, ओके. व्हाई इज स्टील यूज्ड व्हाइल लेइंग रेलवे लाइन. स्टील क्यों यूज करते हैं रेलवे लाइंस को, जब हम बनाते हैं रेलवे लाइंस, व्हाई स्टील्स आर यूज्ड, कभी सोचा आपने, क्यों स्टील, हम कोई और मेटल क्यों नहीं यूज कर रहे, कुछ और लकड़ी एंड ऑल, व्हाई वी आर नॉट यूजिंग, वो जो स्टील जो है रेलवे ट्रैक है जिस पे ट्रेन चल रही है, व्हाई वी आर यूजिंग ओनली स्टील, बिकॉज द अलॉय स्टील, स्टील का बता दिया, नाम बता दिया, अलॉय स्टील हैज ग्रेट स्ट्रेंथ, ठीक है, ग्रेट स्ट्रेंथ दैट यूज टू ले रेलवे लाइन, ठीक है. ये क्या लिखा हुआ है, दैट यूज टू ले रेलवे लाइन, ठीक है, इधर, ओके, नहीं नहीं, इट्स ओके, परफेक्टली ओके, नॉट दैट, दस, ठीक है, बिकॉज ऑफ ग्रेट स्ट्रेंथ, अलॉय स्टील हैज ग्रेट स्ट्रेंथ, ग्रेट स्ट्रेंथ होने की वजह से उसको रेलवे ट्रैक की लाइंस हम बनाने के लिए यूज करते हैं. हैव अ लुक, ये जो हमने रेलवे लाइन के जो ट्रैक्स है, स्टील है, राइट, this is steel, so just because of its strength we are using it, because of its property, steel, solid particles are like this, and in this, in particular steel we are using alloy steel, because of its property, because of its strength, this is the reason that why we are using steels. Okay class, everyone got it? Now we already completed the chapter. All the questions, जितने भी बहुत hot questions आते हैं, reasoning questions आते हैं, we had covered it, right? So I hope किसी को कोई doubt अगर है, सबको clear हो जाना चाहिए, अगर आपने बहुत attentively सुना है, अगर doubt है, so please comment in the comment box, कोई भी doubt है related to every anything, so comment in the comment box, and if you really like the session and you want me to more upload more channels, so please comment, you know, like also and comment, class, comment also, basically on the fact that what you want to teach, what you want to study next. Abhi aapko mujhe, you know, if you want to just learn second chapter, so do inform me, I will start from second chapter. Aap ye bhi mere ko bata sakte ho. Other than that, please like the channel if you really like this session and share this video, this full first session, second part, third part. We covered the chapter number 1, matters in our surrounding. So you can share it with your friends and subscribe. And class, don't forget, rate 10. Use this code. Don't wait. Just go and download Learners and Academy Learners app. Use this code, rate 10, and take subscription. Take care, class.
And over there, you will be getting many, opportunities. You will be getting features are there. So many features are there. You will be getting a live special classes. आपको वहां scheduled होंगे. So why not to avail it, right? So go today. Don't wait and just take subscription. For the timing, everyone, take care of your health and thank you. Let's crack it.